एक लड़के को एक अनजान टापू पर 3 बक्से मिलते हैं। पहला खजाने से भरा होता है, दूसरा हथियारों से, लेकिन तीसरे बक्से में एक समुद्री डाकू का झंडा होता है। लड़का समझ जाता है कि यह खजाना लुटेरों का है। वो जल्दी से अपना ठिकाना छुपाता है और पत्तों से अपने निशान मिटा देता है। फिर वो एक पेड़ के पास बनी गुफा में नया ठिकाना ढूंढता है, लेकिन वहाँ एक गुस्सैल गोरिल्ला निकल आता है। डर के मारे लड़का पुंगी बजाता है, जिससे गोरिल्ला के कान दर्द करने लगते हैं और वो भाग जाता है। लड़का सुरक्षा के लिए चारों ओर जाल बिछा देता है। गोरिल्ला फिर से हमला करता है, लेकिन जाल में फंसकर 10 मीटर दूर जा गिरता है। राहत की सांस लेकर लड़का दूरबीन से समंदर देखता है और उसे दूर एक जहाज नजर आता है। पार्ट 2 के लिए वीडियो को लाइक करें।